So this time it seems good. At least. So in this lab session, we are going to discuss decimal system, scientific notation, and their examples. So meanwhile, those are you can invite their friends. Thank you, and so let's start. So we have decimals. So decimals are briefly we say an alternative way to write fraction. This is a simple definition for decimal system. Let's take an examples. So decimal like 1.4, it can be 3.71, or it can be 6.92, and so many others, right? Now let's take another example in this regard and go into deep so that we understand some particular terminologies. So I'm writing like we have 32.586 and decimal point. So starting from these numbers, so this is called thousands. Thousands are, you can also express like one or thousands, because this is the smallest number in this number, the smallest digit in this number. While eight, we are talking about particularly place value. If you heard it, you should know it. And eight is hundreds, right? Or you can also write it like one or hundred. This one is tenths, or one or ten. While two is ones, it is also known as unit. While three is, its place value is tens. Okay, so this is the decimal system. Now from decimal point, when you move to write like this, so its value, are the value of digit, a particular digit or digits, decreases, value decreases. When you go to write, so its value decreases 10 times, 10x. Similarly, if you move towards left side, so its value increases 10 times, 10x. So this is the basic concept about decimal system. Right, and I hope you are getting. Now coming to their operation, we have learned so far that these are the decimal system, an alternative way to express fraction
or right direction. Okay. And another way around, we can also say that this is called this part. Let me change the color. This part is known as integral part, while this digits, the right of decimal point, are known as fractional part. Fractional part. ठीक हो गया. Now coming to the operations like how to add, subtract, multiply and divide decimal numbers. तो ये जल्दी जल्दी करते हैं, ठीक है. आगे भी कुछ काम हमने करना है. First of all, let's talk about addition. So for example, we have 10.9. We have to add them with like 15.73 plus, it is not multiplication, rather it is addition, plus and plus with another number 22, for example N001. ठीक है. अब ये मतलब वो सिंपल सी चीज है, लेकिन आपने डेसिमल पॉइंट को इग्नोर करना यार, ठीक है. सो मैं ये 10.9 यू कैन इग्नोर, यू कैन टेक इट लाइक एज इट इज. सो हियर वी हैव अनदर, दैट इज 15. एक ही जगह ये होनी चाहिए 73, एंड अनदर वन इज 22.001. So now you can add it, ठीक है. अब ये मतलब आसान है, जॉब आप खुद नहीं करेंगे बाद में, ठीक है. इसे मतलब आप पॉइंट अपनी जगह आएगा, बाकी सारी चीजें आपने करनी है. अलबत्ता एक चीज है यहाँ, मतलब कैरी जो कॉन्सेप्ट है, एंड आई होप दैट यू अंडरस्टैंड दैट कॉन्सेप्ट इज वेल. तो कैरी भी वगैरह इसमें आ सकते हैं, बाकी पॉइंट अपनी जगह आएगा, और सारी चीजें जो सिंपल एडिशन हम करते हैं वो इस हिसाब से आपने करना है. सिमिलरली सब्ट्रैक्शन की भी यही हालत है, ठीक है. जब हम सब्ट्रैक्शन करते हैं डेसिमल सिस्टम की, तो एडिशन की तरह आपने पॉइंट को अपनी ही जगह लिखना है, बाकी आपने जो डिजिट से उसको सेपरेट करना है, ठीक हो गया. ये दोनों कंसेप्ट तकरीबन एक ही है. अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं, एंड देयर इज हाउ टू मल्टीप्लाई डेसिमल नंबर्स. मल्टीप्लीकेशन. सो लेट्स टेक एन एग्जांपल, लाइक यू नो वी हैव 3.1 एंड वी हैव टू मल्टीप्लाई दिस नंबर विद अनदर 3.7. ठीक हो गया. Now the concept here, you have to move, this decimal point one place to the left, to the right, sorry, and similarly this one. इसको इग्नोर करना है मल्टीप्लीकेशन में, ठीक है. आगे जाके हम ये इससे करेंगे. सो लेट अस 3.31 मल्टीप्लाई विद 37, ठीक है. बाकी मतलब वो सेम मल्टीप्लीकेशन आपने करना है. सो इट इज यू नो 7 × 7 इज इट इज 7, एंड देन 7 × 3 आर 21. सो हियर 21 अगेन. सो यू हैव 3 × 1 = 9. ठीक हो गया. तो इससे क्या आएंगे, इससे ये 7 हो गया, और काम ने गलती की है 1, यस ये 4 आ गया, ठीक हो गया. और ये
11 आ गया, ठीक है ना, हमने ये चीज सही है। 7 टाइम वन इज 7 एंड देन 7 थ्री इज 21, ओके, 3 वन इज 3 एंड देन 3 थ्री इज 9, ओके, ठीक है। अब यहाँ हमने जो दोनों का डिसिमल पॉइंट था उसको हमने मतलब टू वन प्लेस डिस्प्लेस किया था टू द राइट, ठीक है, इन ऑर्डर टू सिंप्लीफाई दिस नंबर्स, ठीक हो गया। अब ये एक वाला ये होगा एक, ये तो या आपने डिसिमल पॉइंट या कंसीडर कर ले, और 1 2 2 पोजिशन आपने यहां मूव करना है, तो आपका आंसर इससे जो आता है तकरीबन 11.747 आता है इसी तरह से। उसी हिसाब से जितने प्लेसेस आपने डिसिमल पॉइंट को मूव कर दिया है उसी हिसाब से वो एक आंसर में आपने एड अप करने है, उसको वही से आंसर निकालना है। ठीक हो गया। अच्छा, सिमिलरली वी हैव डिवीजन, एंड फॉर डिवीजन लेट्स टेक एन अदर एग्जांपल, लाइक वी हैव 9.1 डिवाइडेड बाय 7, ठीक है, आसान सी लेते हैं, ठीक है। तो इसको मतलब आपने अगेन यू हैव टू इग्नोर दिस डिसिमल पॉइंट, सो हियर 9.31 इज इन डिविडेंड and 7 is divisor, so 7 times 1, 7 times 1 is 7, ठीक हो गया। बाकी आप इससे मतलब सब्ट्रैक्ट करो तो ये 2 आ गया, ठीक है। अब आपके पास 7 times ये भी आ गया नीचे, तो 7 times 3 equals 21, आपके पास रिमाइंडर भी नहीं है, तो ये डिवाइड हो गया। अब हमारे पास क्वेश्चन क्या है, ये डिवाइजर है, ये डिविडेंड है, और यह रिमाइंडर 0 है, तो क्वेश्चन है वो 13 है, तो या हमने जो डिसिमल पॉइंट था वो इग्नोर किया था 1 प्लेस। अब दोबारा उसको उसी जगह ले आई तो आपका आंसर क्या हो गया इससे 1.3, ठीक हो गया। ये तो इसके ऑपरेशंस थे। अच्छा, अब चलते हैं जैसे कि हमने बात की दैट डिसिमल सिस्टम इन दे इट इज इन अल्टरनेटिव वे टू राइट फ्रैक्शन। अब फ्रैक्शन को हम डिसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे और डिसिमल को फ्रैक्शन में किस तरह कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। पहले हम बात करते हैं जो आसान सी चीज है, फॉर एग्जांपल इन फ्रैक्शन, अगर आपके पास फ्रैक्शन हो उसके डिनोमिनेटर 10 हो या 100 हो या 1000 हो, ठीक हो गया, तो आप इस तरह करेंगे कैसे, एग्जांपल के साथ ये हम अंडरस्टैंड करते हैं। सो वी हैव लाइक 7 वर 10, 10 की पहले बात करते हैं, ठीक है। अब ये जो है ना, या आउट ऑफ 10 है डिनोमिनेटर हमारे पास 10 है या 10 है, सो यू जस्ट नीड टू राइट लाइक 0.1, या सपोज यू हैव अ डेसिमल पॉइंट हियर, सो यू हैव टू डिस्प्लेस इट वन प्लेस टू द लेफ्ट, सो यू विल गेट द आंसर एंड दिस इज लाइक 0.7। अच्छा, दूसरा एग्जांपल भी आप ले सकते हैं, लाइक 15 और 10 है तो अभी आउट ऑफ 10 है, तो इसको मतलब इसी से वही कर दो, 1.5 आ गया, ये डिसिमल है। अगेन आपने मतलब इसी डिसिमल को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, तो ये मतलब वो कर दो, आउट ऑफ 10 है, ठीक है, कॉन्सेप्ट वही है ना, आउट ऑफ 10 है, तो आपके पास ये वाला आंसर दोबारा आएगा। अब 100 के हिसाब से लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल लेट्स टेक दैट अगेन 7 over 100, ठीक है। अब आपके पास 20 है, सो यू नीड टू डिस्प्लेस डिसिमल पॉइंट टू दी
two places to the left, like it will be, you know, 0.07, 1, 2. ठीक हो गया. पेपिंग की भी वही है, 100 हो गया. सो 0.15, 1.5, नॉट 15. 1000 के हिसाब से लेते हैं. सो वी हैव यू नो लाइक दैट अगेन 1000. सो व्हाट वी हैव, वी हैव 3 zeros. सो यू हैव टू मूव डेसिमल पॉइंट 3 प्लेसेस टू द लेफ्ट, 1, 2, and 3. दिस इज सपोज डेसिमल पॉइंट इक्वल 0.007. ठीक हो गया. अगेन आपने करना है तो आपके पास फिर वही मतलब डेसिमल पॉइंट को आपने तीन जगह मूव करना है, तीन प्लेसेस को आपने मूव करना है टू द राइट. ठीक हो गया. यस प्रॉब्लम है, मैंने दो बार कोशिश की लेकिन क्या करिए, मैनेज करिए. ठीक है. ओके मंजूर, यू रिप्लाई सो फास्ट बिकॉज आई सॉ दिस क्वेश्चन राइट नाउ. व्हाट डू यू मीन, आई डोंट गेट यू. प्लीज इलेबोरेट योर क्वेश्चन. अच्छा ये तो ये हो गया. अगर हमारे पास अब क्वेश्चन के डिनोमिनेटर नीदर इक्वल्स टू 10, 100 और 1000, तो अब क्या करें. ऐसे भी आ सकते हैं ना प्रॉब्लम. तो फिर हम यू करेंगे. एग्जाम्पल से समझते हैं. ठीक है. अगर हमारे पास प्रेक्षण है पूर्व 5 है. ठीक हो गया. तो उसी तरह मतलब जो हम एलसीएम निकालते हैं उसी तरीकों को अपनाते हैं. तो दोनों को हम क्या करते हैं, ऐसे कॉन्स्टेंट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, खासकर डिनोमिनेटर इसके पाए पे. इससे हमारे पास 100 आ जाए. इसको हमने ऐसे कॉन्स्टेंट नंबर से मल्टीप्लाई करने है, लाइक यू नो 5 times 20, इससे 100 आएगा. तो इससे भी आपने इसी को ही मल्टीप्लाई करना है. सो 4 times 5 times 20 equals 100, और इससे क्या आएगा, इससे 80 आएगा. अब बात आसान हो गई. ठीक हो गया. तो ये कितनी जरूरत है, 2 है. सो मूव दिस पॉइंट 2 प्लेसेस टू द लेफ्ट. सो यू गेट 0.80. ये आपका आंसर आ गया. आपने दोबारा प्रश्न में कन्वर्ट करना है तो इसी पॉइंट को आप 2 प्लेसेस राइट को मूव करो, आपके पास 80 आ जाएगा ओवर 100, बिकॉज यू वांटेड टू कन्वर्ट दिस डिसिमल नंबर्स इनटू फ्रैक्शन. आपने ये मतलब फिर लिखना ही लिखना है. ठीक हो गया. सर आप बाद में ट्राई करिए, इसको प्रैक्टिस करिए. ठीक है. स्लो है तो आप क्या करें. Now please let me know that everything is all right. We should end it. What is इसके साथ क्या करिए, जल्दी जल्दी बताइए. अगर अनमैनेजेबल है आपके लिए तो मैं इसको मतलब फिर एंड करता हूँ. फिर कभी सही, जल्दी बताएं, जल्दी प्लीज. आई होप इट इज ओके नाउ. ठीक हो गया. अब ये एक और बात भी याद है कि मतलब अगर आपके पास डीसी मन है तो आपने फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करना है और फिर उसको परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करना है. एट दे आस्क यू अबाउट क्वेश्चन इन परसेंटेज एंड हाउ टू कन्वर्ट देम इनटू फ्रैक्शन एंड देन अगेन फ्रैक्शन इनटू डेसिमल्स.
तो ये एक तकरीबन हमारे पास तीन कंसेप्ट बनते हैं, डेसिमल इनटू फ्रैक्शंस, किसी भी कंसेप्ट में आपसे पूछे जा सकते हैं, और फिर परसेंटेज आते हैं। ठीक है, तो ये आसान सी चीजें हैं। ओके थैंक यू। आसान सी चीजें, आपने बस पॉइंट का ख्याल रखना है। और इसी सिलसिले में एक एग्जांपल लेते हैं, हमारे पास है फैंटी थ्री लेते हैं, आउट ऑफ 50 है, पहले जो है इसको क्या करते हैं, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। सो वी हैव 23 वर 50 मल्टीप्लाई बाय 2 एंड 2, सो वी गेट 100 बिकॉज इट इज 2 टाइम्स, एंड 2 टाइम्स 23 इक्वल्स क्या कहते हैं इसको 46। ओके, अब यू नो दैट वी हैव 2 जीरोस, इट इज आउट ऑफ 100, सो यू नीड टू मूव दिस डेसिमल पॉइंट, सपोज यू आर सपोजिंग जस्ट, ओके, एंड इट इज इन रियलिटी बट नो नीड टू राइट इट, सो मूव दिस डेसिमल पॉइंट टू प्लेसेस टू द लेफ्ट, सो यू गेट 0.46 एज अ डेसिमल फॉर्म ऑफ 23 वर 50। अब ये तो आ गया, इसको आपने फ्रैक्शन में परसेंटेज में कन्वर्ट करने है, फॉर एग्जांपल। सो हाउ टू कन्वर्ट इट, एज यू नो दैट इट इज आउट ऑफ 100 है या परसेंटेज है। ठीक है, तो आपने वही काम करना है जो हमने पहले बात की। सो यू नीड टू मूव दिस डेसिमल पॉइंट टू प्लेसेस टू द राइट लाइक 46, एंड यू जस्ट नीड टू ए राइट the sign up percentage, so that is 46%। ठीक हो गया। अब अगेन इफ यू वांट टू कन्वर्ट दिस 46 इनटू फ्रैक्शन, सो उसी डेसिमल पॉइंट को दोबारा लेकर आए और साइन रिमूव करें, और उसके साथ जो है ना क्या करें, 100 लगा दे एज अ डिनोमिनेटर, दोबारा भी आप कर सकते हैं, ये हम पहले भी बात कर चुके हैं। ओके, इन दिस सेशन तो कॉन्सेप्ट क्लियर है ना यहां तक। चलो इन करते एज यू विश, कल करेंगे, आज वीक लेटेस्ट भी है ना। चलो यहां तक तो आई होप यू गेट द बेसिक आइडिया। यहां तक कोई क्वेश्चन है तो जल्दी जल्दी पूछे, वरना चले जाते हैं। या एक एग्जांपल अगर आप पसंद करें तो आप हल भी सकते हैं, हल भी कर सकते हैं। ठीक है, ये वाला आई होप यू विल बी you are seeing it, ठीक है, and it is visible to you। तो ये decimal system से related एक problem है, इसको आप हल भी कर सकते हैं, और ये मैंने एक website से लिया। ठीक है, मैं तो कल इसके बारे में बात करेंगे। so okay, I hope there is nothing to say more, so see you tomorrow।